बालेश्वर जिला मार्कणा रेल स्टेशन रे बांगिरीपोशी भुवनेश्वर एक्सप्रेस चक्कर धुआं बाहर रविवार दिन 40 मिनिट अटकी रही जमापड़ी। सूचना अनुसार बांगिरीपोशी भुवनेश्वर जाउथबा एक्सप्रेस ट्रेन रे मार्कणा रेल स्टेशन रे हठात चक्कर धुआं बाहरी। रेल कर्तृपक्ष पहुंची धुआं बाहरी चक्क को लिभाइबा परे ट्रेन टी 40 मिनिट पर भुवनेश्वर अभिमुखे बाहरी। ट्रेन रो ब्रेक टाइट हो जाइथिबारु चक्कर धुआं बाहरी। तेबे एथिरे कौनसी क्षति होई नाही बोली रेलवे कर्तृपक्ष सूचना दैछंती। सब्सक्राइब करंतु संकेत टीवी यूट्यूब चैनल को एवं बेल आइकन को दबांतु ताजा न्यूज़ सबुठारु आगे देखिबा पई।